إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ألا أنبئكم بأكبر الكبائر قالوا قلنا بلى يا رسول الله قال الإشراك بالله أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم ہر قسم کی حمد و ثنا تعریفات بڑھائی کبریائی اس مالک العلام اللہ ذوالجلال والاکرام کے لیے خاص درود و سلام امام المجاہدین امام الانبیاء جناب سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس پر ہوں۔ محترم سامعین حضرات، آج کے اس درس کے اندر میں ان اعمال و افعال کا ذکر کروں گا کہ جن کا تعلق ہماری زندگی کے شب و روز کے ساتھ ہے اور ہم انہیں بہت ہی معمولی سمجھتے ہیں، حالانکہ اللہ رب العالمین کے ہم وہ اعمال بہت ہی زیادہ اہمیت والے ہیں۔ جیسا کہ سورۃ النساء کی آیت مبارکہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک، کہ اللہ رب العالمین انسان کے شرک کو نہیں معاف کریں گے۔ انسان جتنا چاہے اچھے سے اچھے اعمال کرتا رہے، جتنے بھی نیک اعمال کرتا رہے، جب تک انسان کا عقیدہ درست نہیں، عقیدے کے اندر شرک کی آمیزش اور ملاوٹ موجود ہے، تو پھر انسان کا کوئی عمل بھی اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے۔ تو اس لیے انسان سب سے پہلے اپنا عقیدہ درست کرتا ہے، اپنے آپ کو شرک سے محفوظ رکھے۔ شرک کی دو بڑی قسمیں، شرک اکبر اور شرک اصغر۔ تو شرک اکبر میں سے کہ اللہ کے علاوہ کسی غیر اللہ سے مدد مانگنا، سجدہ، رکوع، تلاوت، ان عبادات کے اندر انسان جب غیر اللہ کا رخ کرتا ہے تو وہ شرک اکبر کے اندر شامل ہو جاتا ہے، اور ایسے ہی اللہ رب العالمین کی حلال کرتا چیزوں کو حرام کرنا اور اللہ کی حرام کرتا چیزوں کو حلال کرنا بھی شرک اکبر کے اندر داخل ہو جاتا ہے۔ تو ہم میں سے ہر شخص یہ کہتا ہے کہ کون ایسا شخص ہے کہ جو اللہ کی حلال کرتا چیزوں کو حرام کرتا ہے، ہم تو ایسا نہیں کرتے۔ تو اس کی مثال ہم ایسے سمجھتے ہیں، حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس تشریف لائے، آ کر کے کہنے لگے کہ اللہ کے رسول،
یہ آیت مبارکہ جو نازل ہوئی ہے اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا کہ ان عیسائیوں کے نے اپنے علماء اور درویشوں کو رب بنا رکھا تھا حالانکہ میں خود عیسائیت سے دین اسلام کی طرف آیا ہوں معاملہ اس سے برعکس تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی وضاحت فرماتے ہوئے فرمایا کہ آدھی مجھے اس بات کے بارے میں بتائیے کہ تمہارے علماء درویش تمہیں جس بات کا حکم دیتے تھے تم ان کی بات کو تسلیم نہیں کرتے تھے تم ان کی بات کو کیا نہیں مانتے تھے تو حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگے کہ ہاں اللہ کے رسول معاملہ ایسے ہی تھا کہ ہمارے وہ درویش وہ ہمارے علماء ہمیں جس بات کا حکم دے دیتے ہم فوری طور پہ اسے قبول کر لیتے تھے تو محترم سامعین حضرات یہی اللہ کی حلال کردہ کو حرام کرنا ہے ذرا ہم اپنے اندر جان کر کے دیکھتے ہیں کہ جب ہمارے ہاں خوشیاں ہوتی ہیں ہمارے ہاں غمیاں ہوتی ہیں علماء یا ہماری برادری کے وہ لوگ جن کا تعلق دین کے ساتھ منسلک ہے وہ ہمیں کہتے ہیں کہ ہمارا یہ عمل جو خوشی والا اس کے اندر ہم حدود اللہ سے تجاوز کر رہے ہیں اللہ اس کے رسول کی نافرمانی کر رہے ہیں تو ہم آگے سے جواب دیتے ہیں کہ کہیں ہماری برادری ناراض نہ ہو جائے ہمارے رشتہ دار عزیز و اقارب اس سے کہیں ناراض ہو جائیں گے کوئی بات نہیں یہ خوشی کا موقع تو اگر یہی عمل عیسائی کرتے تو اللہ رب العالمین نے ان کے بارے میں فرما دیا اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا اگر آج کا مسلمان ہم اپنی خوشی اور غمی کے وقت اپنی رشتہ داروں کو اپنے عزیز و اقارب اور اپنے اہل محلہ کو خوش رکھنا چاہتے ہیں تو کیا ہم نے ان کو رب نہیں بنا لیا تو بھائیو اس لیے سب سے پہلے ہمیں یہ مسلمان ہونے کے ناطے سے دیکھنا چاہیے کہ میرا یہ عمل اللہ اور اس کے رسول کی کہیں خلاف ورزی تو نہیں کر رہا اگر ہم اپنے اس موقع پر اپنے آپ کو نہیں سنبھال رہے تو گویا کہ ہم بھی یہ شرک اکبر کر رہے ہیں دوسرا عمل کہ جو مشرکین مکہ کے اندر پایا جاتا تھا اور اس سے پہلے قوم بنی اسرائیل کا بھی تذکرہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر کیا فَإِذَا جَاءَتْهُمُ الْحَسَنَةُ قَالُوا لَنَا کہ جب قوم بنی اسرائیل کے اندر انہیں کوئی خوشی ملتی تو ساتھ ہی کہتے کہ یہ ہماری اچھے اعمال میں سے ہے وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَتَّيَّرُوا بِمُوسَى وَمَن مَّعَهُ اور اگر ان پر کوئی قسم کی پریشانی نازل ہو جاتی تو اس وہ نحوست والے عمل کی نسبت حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف کرتے اور ان کے ساتھیوں کی طرف کرتے اللہ رب العالمین فرماتے ہیں لَا إِنَّمَا طَائِرُهُمْ عِنْدَ اللَّهِ کہ اللہ رب العالمین جانتے ہیں کہ یہ ان کے کن بد اعمالیوں کی وجہ سے یہ ان پر نحوست پڑ رہی ہے تو آج ہمارے مسلمانوں کے اندر بھی یہی عقیدہ پایا جاتا ہے بدشگونی اور بدفعلی لینا شرک کے اندر شامل ہے کہ جب ہم صبح سویرے اپنے کسی کام کاج کے لیے نکلتے ہیں کسی نبی نے شخص سے ملاقات ہو جاتی ہے پینگے شخص سے ملاقات ہو جاتی ہے یا کوئی ایسا شخص جو ہماری نظر میں منحوس
हम उसे देख करके कहते हैं कि आज सुबह सवेरे ही मेरी मुलाकात तेरे साथ हो गई है, आज मेरा सारा दिन ही बुरा गुजरेगा। या कोई शख्स ऐसे ही सुबह सवेरे अपने दुकान अपने कारोबार का आगाज करता है और अगर कोई शख्स उससे उधार मांग लेता है तो फौरी तौर पे हमारे जहन में यह बात आ जाती है कि आज सुबह सवेरे ही तुमने ये अमल कर दिया है, आज मेरा सारा दिन भी ऐसे गुजरेगा। ये हमारे अकीदे के साथ मुंसलिक बात, तो ये बदशगुनी और बदफाली लेना ये मुशरिकीन मक्का के अंदर, मुशरिकीन अरब के अंदर भी पाई जाती थी। अगर कहीं किसी काम को जाना होता तो वो परिंदों को उड़ाते, अगर वो परिंदा दाई तरफ चला जाता तो कहते कि ये मेरे लिए खैर वाला अमल है, और अगर वो परिंदा बाई तरफ चला जाता तो मुशरिकीन कहते कि ये अभी आज का दिन मेरे लिए खैर वाला नहीं है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बातल अकीदे का रद्द करते हुए फरमाया अत्तियारतु शिरकुन, इस तरीके की फाल और बदशगुनी लेना ये शिरक है। और आज तक ये हमारे मुसलमानों के अंदर ये अकीदा पाया जाता है बदशगुनी बदफाली लेना, किसी ऐसे शख्स से मुलाकात के बाद अपने काम के अंदर कमी समझना। तो हमारे प्यारे पैगंबर जनाब सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इस बातल अकीदे की रद्द करते हुए फरमा दिया है कि अत्तियारतु शिरकुन, कि जो शख्स ऐसी बुरी फाल लेता है वो शिरक है। तीसरा अमल जो आज के हमारे दर्स के अंदर शामिल है और हमारी रोजमर्रा जिंदगी के साथ इसका एक गहरा ताल्लुक है, मोहसिन इंसानियत जनाब सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं आतुल अजीर अजरहु क़ब्ल अन यजफ इरकहु, कि अपने मजदूर जिससे मजदूरी करवाते हो कोई काम लेते हो उसकी उजरत उसका पसीना खुश्क होने से पहले दे दीजिए। जनाब सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इंसानियत पे किस कदर मेहरबान है, मजदूर को मजदूरी करने के साथ ही उसकी उजरत के देने का हुक्म दे दिया। तो ये बात और ये हुक्म हमें अपने प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलाम का बहुत याद आता है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने काम करवाने वाले को इस बात का हुक्म दिया है। मुफस्सरीन किराम रिज़वानुल्लाह अजमईन जब सूरतुल मुतफ़िफ़ीन की तफसीर लिखते हैं وَيْلٌ لِلْمُطَفِّفِينَ الَّذِينَ إِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ, कि जो लोग नाप तोल के अंदर कमी करते हैं उनके लिए हलाकत हो। तो इसी आयत मुबारका की तफसीर के अंदर मुफस्सरीन किराम रिज़वानुल्लाह अजमईन लिखते हैं कि जो शख्स किसी की मजदूरी कर रहा है किसी इदारे के साथ किसी दुकान पे, कोई भी काम अपने मालिक के साथ उसका तयशुदा है, तो अगर वो अपनी जिम्मेदारी के अंदर कमी बेशी कर रहा तो हमारे प्यारे पैगंबर जनाब सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की तालीम की रोशनी के अंदर वो शख्स भी उन्हीं लोगों के अंदर शामिल है कि जो लोग नाप तोल के अंदर कमी कर रहे हैं। इससे मुराद फकत वो तराजू वाला शख्स नहीं है कि
कि उसके लिए हलाकत है, बल्कि जिस शख्स ने अपनी मुकर्रर शुदा जिम्मेदारी के अंदर कमी बेशी करता है तो वो भी इसी आयत का मिस्ताक बन रहा है। चौथा अमल जिसका दीन इस्लाम के अंदर बहुत ही ज्यादा अहमियत है, लेकिन बार दफा हम से मामूली समझ बैठते हैं कि एक शख्स किसी से कर्ज लेता है और वो कर्ज लेने के बाद उसको वापस करने का इरादा नहीं करता या उसके अंदर तसाहुल इख्तियार कर जाता है, तो भाइयों दीन इस्लाम के अंदर यह अमल किस कदर अहमियत वाला है। इन्ना अल्लाह यअमुरुकुम अन तुअद्दु अमानाति इला अहलिहा, अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम इस बात का हुक्म देते हैं कि तुम अमानतों को उनके अहल के सुपुर्द कर दो। जो शख्स किसी से जब भी अपनी जरूरत के मुताबिक कर्ज वसूल करता है, कर्ज लेता है, तो उस शख्स को यह इरादा रखना चाहिए कि मैं इसे जल्दी से जल्दी अदा करूंगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जब शख्स उसको अदा करने का इरादा करता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उस शख्स के लिए आसानियां पैदा फरमा देते हैं, असबाब मुहैया कर देते हैं कि वो कर्ज उस अपनी तरफ से अदा कर लेता। सही फरमाने मुबारक है कि अगर शख्स उस कर्ज लेते वक्त इस बात का इरादा नहीं रखता कि अपने वो कर्ज को अदा करे, तो हमारे प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उस शख्स के लिए असबाब भी नहीं मुहैया करते, क्योंकि ये बजाते खुद शख्स अदा करना ही नहीं चाहता था। और जो शख्स इसके अंदर तसाहुल इख्तियार कर लेता है, अपने उस कर्ज को अदा नहीं करता, दीन इस्लाम के अंदर ये कितना अहमियत वाला अमल, जनाब सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, वल्लज़ी नफ्सी बियदी लौ अन्न रजुलन कुतिल फी सबीलिल्लाह ثم احيا ثم قتل ثم احيا ثم قتل, कि मुझे कसम है उस जात की जिसके कब्जे कुदरत के अंदर मेरी जान है, अगर एक शख्स मैदान जिहाद के अंदर एलाए कलमतुल्लाह की खातिर जंग करता हुआ शहीद हो जाता है, शहीद की कितनी फजीलत है कि उसके एक खून का कतरा जमीन से गिरने से पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन जन्नत के महल उसको दिखा देते हैं और जन्नत के अंदर बहुत बड़ा महल उसके लिए तैयार हो जाता है। लेकिन आप अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि अगर एक शख्स मैदान कारजार के अंदर अल्लाह के रास्ते के अंदर शहीद कर दिया जाता है, सुम उहिया, फिर उसको जिंदा कर दिया जाता है और फिर वो दोबारा शहीद कर दिया जाता है, फिर उसके जिंदा कर दिया जाता है, सुम कुतिला, फिर अल्लाह के रास्ते में उसे शहीद कर दिया जाता है, मा दखल अल जन्नता हत्ता युक्ला अन्हु दैनुहु, वो शख्स अगर उस पर कर्ज है और वो कर्ज उसकी तरफ से अदा नहीं किया गया तो मा दखल अल जन्नता, ये इतना बड़ा अमल करने के बावजूद भी वो शख्स जन्नत के अंदर दाखिल नहीं। तो बार दफा हमने किसी शख्स का थोड़ा सा कर्ज देना होता है, हम उसे बहुत ही मामूली समझ लेते हैं, हत्ता के भुला बैठते हैं, तो भाइयों उसका तो कोई नुकसान नहीं होगा,
लेकिन अगर कल क्यामत के रोज इसका हमें हिसाब देना पड़ा तो ये हमारी जिंदगी के अंदर बहुत ही खसारे वाला अमल बन जाएगा। और इसकी इतनी अहमियत है कि एक सहाबी वफात पा जाते हैं, नबी मुकर्रम अलैहिस्सलाम उसकी नमाज जनाजा पढ़ाने के लिए आगे खड़े हो जाते हैं, सहाबा किराम रिजवानुल्लाह अजमईन सफे बांध करके खड़े हैं। आपने पूछा कि इस शख्स पर कर्ज तो नहीं, तो सहाबा ने फरमाया हाँ अल्लाह के रसूल इस पर फलां शख्स का इतना कर्ज है। तो आप अलैहिस्सलाम सब छोड़ के पीछे हो जाते हैं। आपने फरमाया कि मकरूज शख्स की नमाज जनाजा मैं नहीं पढ़ा। सहाबा किराम रिजवानुल्लाह अजमईन हैरान हो गए। फिर एक सहाबी ने कहा कि हाँ अल्लाह के रसूल इस शख्स का कर्ज मैं अपने जिम्मा लेता हूं। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सहाबी ने इस बात की जिम्मेदारी अपने पर डाली कि अल्लाह के रसूल इसकी तरफ से मैं कर्ज को अदा करूंगा, तो फिर नबी मुकर्रम अलैहिस्सलाम ने उस सहाबी की नमाज जनाजा पढ़ा। इसलिए भाइयों, अगर हमने किसी का थोड़ा सा कर्ज भी देना है, बेशक लेने वाले को नहीं भी याद, तो हमें खुद गौर व फिक्र करके तदब्बुर तफक्कुर करके वो कर्ज वापस करना चाहिए। पांचवा अमल, والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما। अल्लाह रब्बुल आलमीन जहां मोमिनीन की सिफात बयान करते हैं, अपने प्यारे बंदों की सिफात बयान करते हुए उनकी एक सिफत यह बयान की, والذين لا يشهدون الزور, वो झूठी गवाही नहीं देते। झूठी गवाही देना दीन इस्लाम के अंदर किस कदर अहमियत वाला मामला है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते कि अगर कोई शख्स अपना फैसला लेकर के मेरे पास आता है और वो झूठी बातें करके और झूठी गवाहियां दिलवा करके वो फैसला अपने हक में करवा लेता है, अगर वो फैसला अपने हक में करवा लेता है तो गोया कि उसने जहन्नम की आग में से एक टुकड़ा काट करके अपने हिस्से के अंदर डलवा लिया। बाज दफा हम कोशिश करते हैं कि किसी अपने भाई की जान छुड़ाने के लिए झूठी गवाही दी जाती है, तो कल क्यामत के रोज हमें अल्लाह के सामने इस बात का जवाब देना होगा। हमारे असलाफ में से बहुत सारे असलाफ की ऐसी मिसालें मिलती हैं कि उनके अपने बेटे अगर उन्हों तक कत्ल का मामला होता तो जज हजरात ने यह कहा कि अगर आप इनके बारे में हमें ये गवाही दे दें, अपनी जुबान से फकत इतना कहते हैं कि इन्होंने ये अमल नहीं किया, तो हम आपके बेटों को आजाद कर देंगे, छोड़ देंगे। वो कहने लगे कि ये छोटी बात नहीं, आज ये दुनिया से आजाद हो जाएंगे लेकिन कल कयामत के रोज अल्लाह के सामने मैं क्या जवाब दे सकूंगा, मेरी इस वजह से मैं इनकी जान छुड़ाने के लिए कल क़यामत के रोज अपनी जान को फंसा लूं तो मुझे किस बात का फायदा है। अक्सर भाई हम इस बात का ख्याल नहीं करते। छठा अमल जिसका हमारी जिंदगी के साथ बहुत ही ज्यादा गहरा ताल्लुक है, अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं वला यग़तब बअदुकुम बअदा अयुहिब्बु अहदुकुम अन याकुला लहमा अखीहि मैता। ये जुबान की हिफाजत करना, कितने ही लोग ऐसे हैं
कि कल क़यामत के रोज़ उनका जहन्नम के अंदर जाने का सबब यही ज़ुबान हो। हमारे प्यारे पैगंबर जनाब सैयदना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अजमईन को फरमाया, ज़िक्रु का खाक बिमा यकरह, गीबत की तारीफ करते हुए कि आप जानते हैं कि गीबत क्या चीज है। फरमाया, ज़िक्रु का खाक बिमा यकरह, आप अपने किसी भाई की ऐसी बात को जिक्र कर रहे हैं कि अगर वो इसको जान ले तो नापसंद करे। और हमारी मजलिस, हमारी महफिल, हम जब भी बैठते हैं किसी न किसी का तज़किरा हमारी जुबान से जारी रहता है। सहाबी रसूल कहने लगा कि ऐ अल्लाह के रसूल, मैं जो बातें कह रहा हूं अगर वातियातन ही वो बातें उस शख्स के अंदर पाई जाती फिर तो गीबत नहीं। आपने फरमाया, यही तो गीबत है, अगर कोई ऐसा अमल उस शख्स के अंदर पाया ही नहीं जाता और आप उसके वो अयूब दूसरे के सामने जिक्र कर रहे हैं, फकद बहत्ता हो, ये तो आपने उस शख्स पर इल्जाम तराशी की है, उस पर इल्जाम लगा दिया है। कितने ही हमारे मामलात फकत इंसान की जुबान की वजह से बिगड़ जाते हैं। हमें इस बात की कौन सी जरूरत होती है कि हम किसी ना किसी शख्स का तज़किरा जारी ही रखें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जो शख्स मुझे दो चीजों की जमानत दे देता है, मुझसे जन्नत की जमानत देता है, उनमें से ये एक इंसान की जुबान है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मन कान युमिनु बिल्लाहि वल यौमिल आखिर फलयकुल खैरन अव लियस्मुत, जो शख्स अल्लाह के साथ ईमान रखता है। कितनी बड़ी बात है, मन कान युमिनु बिल्लाह, जो अल्लाह के साथ ईमान रखता है, वल यौमिल आखिर, और साथ ही वो आखरत पर भी ईमान रखता है। जब इंसान का इस बात पर यकीन है, ईमान है कि ये जिंदगी खत्म होने वाली है, इस जिंदगी के खत्म होने के बाद एक ऐसा वक्त आएगा कि मुझे जिंदा कर दिया जाएगा और अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने मैंने अपनी गुजारी हुई जिंदगी के एक एक लम्हे के बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन को बताना है, अपनी इस जिंदगी के सवालों का जवाब अल्लाह के सामने रखना है। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं, फल यकुल खैरन अविल यस्मुत, उसकी जुबान से जब भी कोई जुमला निकले तो खैर का जुमला निकले, अविल यस्मुत, या फिर वो खामोश रहे। खामोश रहना गोया के इबादत बन जाता है। हम किसी का तज़किरा करें, हमारी वो कसरत कलाम गलतियों की तरफ जाएगी, गीबत की तरफ जाएगी, तो क्यों ना हो कि हम अपनी जुबान को अल्लाह के जिक्र के साथ तरें। हम में से कोई भाई भी है वो अपने काम के अंदर मशगूल है, सुबहानअल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह, अल्लाहु अकबर का जिक्र कसरत के साथ क्यों नहीं करता। कितने ही हमारे ऐसे मसाइल हैं जो इस इस्तिग़फार के साथ हल हो जाते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मैं एक दिन में, एक हदीस में आता है कि 70 मरतबा और एक हदीस में आता है कि 100 दफा से भी ज्यादा अल्लाह से इस्तिग़फार करता। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं
من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. کہ جو شخص اپنے آپ پر استغفار کو لازم کر لیتا ہے, استغفار کو لازم پکڑ لیتا ہے. ہم سفر کے اندر ہیں, اپنی دکانداری پر ہیں, کسی بھی کام کے اندر مشغول ہیں, تو وہ عمل تو ہمارے ہاتھ کر رہے ہیں, آنکھیں دیکھ رہی ہیں, لیکن کتنا ہی بہتر ہو کہ ہم اپنی زبان سے استغفار کرتے رہیں, استغفر اللہ استغفر اللہ, یا دوسری حدیث کے الفاظ ہیں استغفر اللہ الذی من کل ذنب, کہ ان الفاظ کو ہم پڑھتے رہیں گے تو استغفار کرنے کے تین فائدے ہیں. اگر وہ تین مسئلے ہمارے حل ہو جائیں زندگی میں کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں. جعل اللہ له من کل ضیق مخرجا, سب سے پہلے کہ انسان اگر کسی بھی مصیبت کے اندر پھنس جاتا ہے, تنگی کے اندر پھنس جاتا ہے, تو اللہ رب العالمین انسان کے نکلنے کا وہاں سے راستہ بنا دیتے. وَمِن كُلِّ هَمٍّ فَرَجًا, اور انسان کو کسی قسم کے غم, کسی قسم کی پریشانیاں وہ اللہ رب العالمین انسان سے دور کر دیتا ہے. اور تیسرا جو سب سے اہم ترین مسئلہ ہے, وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, ساری انسانیت اس کام کے پیچھے باغی پھرتی ہے کہ دنیا کا مال رزق کو حاصل کرنے کے لیے. آقا کائنات علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, اللہ رب العالمین انسان کو رزق وہاں سے عطا کرتا ہے جہاں سے انسان کو وہم و گمان بھی نہیں. کون شخص ہم میں سے ہے جو کسی مصیبت کے اندر مبتلا نہیں, اس کو کسی قسم کی پریشانی نہیں, اور اس کے پاس رزق وافر ہے؟ بھائیو, اگر یہ تین مسئلے ہمارے حل ہو جاتے ہیں کہ کسی بھی مصیبت کے اندر وہ پھنسا ہوا نہیں ہے, اس سے آزاد ہے, اور دوسرا مسئلہ کہ اس کو کسی قسم کی ذہنی پریشانی نہیں ہے, وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, اور اس کے پاس رزق وافر ہے. اگر ہمارے یہ تین معاملے حل ہو جاتے ہیں استغفار کرنے کی وجہ سے, تو ہماری زندگی کے اندر اور کون سی خوشی ہو سکتی؟ تو یہ تب ہو سکتا ہے جب ہم اپنی زبان کو اللہ کے ذکر کے ساتھ لگا لیتے ہیں, کسی کا تبصرہ چھوڑ کر کے, عام لوگوں کی باتوں کو چھوڑ کر کے, جو ساری کائنات سے افضل ہے اس کا تذکرہ کیوں نہیں کرتے؟ دیکھیں, یہ عمل ایسا ہے کہ جس کو ہم بہت ہی معمولی سمجھتے ہیں, کبھی کسی کی بات شروع کر دیتے ہیں, کبھی کسی کی بات شروع کر دیتے ہیں, اور یہ غیبت والا معاملہ کتنا اہمیت کا حامل ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا سود کے 72 درجے ہیں, 72, اور اس میں سے جو سب سے ادنا درجہ ہے سود کا, اس کا کتنا زیادہ گناہ ہے. نعوذ باللہ من ذالک, کہ انسان اپنی سکی والدہ کے ساتھ زنا کرتا ہے, اور اس سود کے سب سے زیادہ جس درجے کا گناہ ہے وہ یہ ہے کہ انسان کسی ایک مومن کی, ایک مسلمان کی عزت کی تحقیر کرتا ہے. اللہ اکبر, ذرا اس بات پہ ہم غور و فکر کریں. ہم اپنے محلے کے اندر
अपने अजीज व अकारिब के अंदर, अपने दोस्त अहबाब के अंदर किसी की तहकीर करने के लिए कितनी ऐसी बातें कर देते हैं और हम ये कहते हैं कि मैंने तो ये मजाक के तौर पे किया था। हम उसका मजाक उड़ा रहे हैं, उसकी इज्जत को खराब कर रहे हैं। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक मुसलमान और मोमन की कितनी इज्जत का और उसके वकार का ख्याल रखा है, तो हम ऐसा अमल क्यों भाइयों करते हैं कि किसी मुसलमान भाई की, किसी मोमन की इज्जत खराब करके इतना बड़ा गुनाह अपने नामे आमाल में ले रहे। अल्लाह के रसूल एक दफा एक कब्रिस्तान से गुजर रहे थे, तो जब आपकी सवारी बितकती है तो वही के जरिए बतलाया गया कि इन कब्र वालों को अजाब हो रहा है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इनको अजाब किसी बहुत बड़े गुनाह की वजह से नहीं हो रहा, इनमें से एक गीबत किया करता था। ऐसे ही फजूल के अंदर कभी किसी की बात, कभी किसी की बात, ये गीबत है। उसके गीबत की वजह से शख्स को कब्र के अंदर अजाब हो रहा है। और दूसरा वो शख्स है कि जो अपने पेशाब के छींटों से नहीं बचता था, यानी कि तहारते कामला पर नहीं रहता, तो इसका भी ताल्लुक हमारी जिंदगी के साथ गहरा है। देखिए आप अलैहि सलातु वस्सलाम के इस फरमान मुबारक की तरफ जरा हम तवज्जो करें, अत्तहूरु शत्रुल ईमान, सफाई को निसफ ईमान करार दिया गया। ईमान के बाकी कितने अज्जा हैं, अल्लाह के साथ ईमान लाना, किताबों के साथ, अल्लाह की किताबों, रसूलों के साथ, आखिरत के दिन पर, तकदीर के अच्छे और बुरा होने पर। और इधर अल्लाह रब्बुल आलमीन के पैगंबर ने फरमाया अत्तहूरु शत्रुल ईमान, सफाई निसफ ईमान है। तो गोया के पेशाब के छींटों से अपने आप को बचाना, और जिस तरीके आज कल हमारे इस मुआशरे के अंदर वॉशरूम इस तरह के हैं कि उनको इस्तेमाल करने से के बाद अच्छे तरीके से तहारत हासिल करनी चाहिए, कहीं ऐसा ना हो कि वो गलीज पानी वो हमारे लिबास को लग जाए। और जब तक हम तहारते कामिला पर नहीं है, हमारी तहारत मुकम्मल नहीं, हमारा लिबास पाक नहीं, तो गोया कि फिर हमारी नमाजें वो भी किसी काम की नहीं। नमाज के लिए इस बात की शर्त है कि इंसान तहारत पर, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का यह अमल और आप अलैहिस्सलाम का ये फरमान मुबारक कि अत्तहूरु शत्रुल ईमान, सफाई निसफ ईमान है, तो फिर हमें इस बात का खसूसी ख्याल करना चाहिए कि हम तहारत कामिला पर रहें। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने ये सहाबा को बतलाया कि इन दो कब्र वालों को अजाब इन मामूली गुनाहों की वजह से हो रहा है कि एक शख्स गीबत करता है और दूसरा पेशाब के छींटों से नहीं बचता। यानी कि यह ऐसा अमल है कि जिसको हम मामूली समझते हैं, हम अपने माशरे के अंदर इसको हल्का समझते हैं, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन के हाँ ये कितना सख्त तरीन मामला। आठवां अमल जिसका हमारी जिंदगी के साथ, रोजमर्रा की जिंदगी के साथ ताल्लुक रखने वाला, वामिनन्नासि मन यश्तरी लहवल हदीस लियुज़िल्ला अन सबीलिल्लाह,
اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ لوگوں میں سے بعض ایسے لوگ ہیں کہ جنہوں نے لہو و لعب کے آلات کو خرید رکھا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ جب اسی آیت مبارکہ کی تفسیر کرتے فرماتے اللہ کی قسم ان لہو و لعب کے آلات سے مراد گانا ہے کہ جو گانا سنتے ہیں۔ حضرت ابو عامر رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان مبارک نقل کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا قرب قیامت لوگ زنا کو، شراب کو اور اسی طریقے گانے کو حلال کر بیٹھیں گے۔ وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهُ الْحَدِيثِ، امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب نزول قرآن کا زمانہ تھا تو مشرکین مکہ میں سے بعض لوگوں نے ایسی لونڈیاں خرید رکھی تھی، کیونکہ انسان جب اللہ کا قرآن پڑھتا ہے تو الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، وہ انسان کے دلوں کا اطمینان ملتا ہے۔ تو ابھی مشرکین مکہ نے یہ سوچا کہ ہم اپنے دلوں کو کیسے سکون پہنچا سکتے ہیں، تو انہوں نے اپنے دل کے سکون کے لیے اور لیضل عن سبیل اللہ، اللہ کے راستے سے لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے ایسی لونڈیاں خرید رکھی تھی جو گانا بجاتی، گانا گاتی اور لوگ اس کے ساتھ اطمینان اور سکون کو تلاش کرتے تھے۔ تو آج کے دور کے اندر ہم نے بھی ایسے آلات خرید رکھے ہیں۔ بھائیو، ان آلات سے اگر ہم ایسی غلط چیزوں کو سنتے ہیں تو پھر گویا کہ ہم اسی آیت کا مصداق بن رہے ہیں، وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهُ الْحَدِيثَ لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ، اگر یہ چیزیں ہمیں اللہ کے راستے سے گمراہ کر دیں تو پھر یہ ہماری بدقسمتی کا سبب بن جائیں گے، اور اگر ہم ان کا صحیح استعمال کرتے ہیں تو پھر ہمارے لیے یہ خیر و برکت کا سبب بن جائیں گے۔ یہ انسان کے اپنے ہاتھ میں ہے۔ اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ اِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا، اللہ رب العالمین نے انسان کو اختیار دے رکھا کہ چاہے تو وہ ہدایت والے کاموں کی طرف چلا جائے اور چاہے تو انسان دوسری طرف چلا جائے۔ تو اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان اعمال کو ہمیں سن کر اور ان سے اجتناب کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ یہ تھے ہمارے معزز مہمان فضیلت الشیخ حافظ عبدالرحمن طاہر حفظہ اللہ تعالی، اپنے مخصوص انداز میں ان گناہوں کی طرف توجہ دلا رہے تھے جن کو ہم معمولی سمجھتے ہیں کہ جن کے اوپر ہماری کہتے ہیں کہ کوئی توجہ نہیں ہے، ہم ان کو ہلکا سمجھ کے کرتے ہیں لیکن وہ بہت بڑے گناہ ہیں۔ ان میں سے کبیرہ گناہ بھی ہیں، جو بڑے گناہ ہیں، جو جس کے اوپر جہنم کی وعید بھی ہے۔ یقیناً ان مجالس میں حاضری یقینی بنانے سے آدمی کو علم ہوتا رہتا ہے، آدمی کو پتہ چلتا رہتا ہے اور آدمی اپنا زنگ اتارتا رہتا ہے۔ گناہوں کا بھی زنگ ہوتا ہے، گناہوں کا بھی زنگ ہوتا ہے اور اس دل کے اوپر وہ زنگ جمتا رہتا ہے، اور یقیناً اس زنگ کو اتارنے کے لیے بہترین چیز اللہ کی کتاب ہے، اللہ کا قرآن ہے، اللہ کی معرفت ہے،
اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ثواب ہے اس کی امید ہے اور اللہ کی طرف سے جو عقاب ہے اس کا ڈر ہے. جب آدمی قرآن کی تلاوت کرتا ہے تو اس کو بعض وقت جنت کی خوشخبری ملتی ہے اور بعض وقت اس کو جہنم کی وعید اور دھمکی ملتی ہے. اللہ کے عذاب کا اس کو پتہ چلتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے ثواب کا پتہ چلتا ہے. تو اس لیے میرے عزیزوں قرآن مجید کثرت سے پڑھا کریں یا سنا کریں یا کم از کم رات کو سوتے وقت بھی ایک پارا سن کے سویا کریں یا سوتے سوتے ہی یا سنتے سنتے ہی سو جایا کریں. یہ خیر و برکت کا باعث بنتا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں جی وہ تو میں سو جاؤں گا تو اس کا گناہ نہیں ملے گا. کبھی یہ نہیں سوچا کہ میں ٹی وی دیکھ کے سوتا ہوں تو اس کا گناہ نہیں ہوگا. ساری رات چلتا رہے گا گناہ چلتا رہے تو پھر بھی نیکی کام ہے. اس کو اگر شروع کر کے سوئے گا تو ثواب ملے گا. اگر یہ نہیں سن رہا تو چلو فرشتے تو سنیں گے نا. اس کے کندھوں پہ جو دائیں اور بائیں فرشتے ہیں وہ تو سن لیں گے. اس کا ثواب بھی اس سے ملتا رہے گا. بھلے یہ سن بھی گیا ہے لیکن یقیناً قرآن سننے کی تاثیر ہے. انسان کے دل کے اوپر اس کا اثر ہوتا ہے. انسان کے دل کا زم اترتا ہے اور آدمی نیکی کی طرف مائل ہوتا ہے. ان مجالس سے یقیناً آدمی دیکھے کہ میں اپنے اللہ کے قریب کتنے ہوا ہوں. کوشش کیا کریں کہ جلدی آ جائے. مجھے بھی شرم آتی ہے بار بار ساتھیوں کو کہتے ہوئے. جب پتہ ہے کہ 8:30 کا ٹائم ہے تو پھر مجھے ہمت کر کے 8:30 آنا چاہیے. ہم نے جب گفتگو شروع کی تھی تو تھوڑے افراد تھے, چند افراد تھے. ہم نے زبان میں لیٹ بھی کیا ہے, 8:30 کا ٹائم رکھا تھا. اس لیے کچھ ساتھی اگر کچھ آپ کرنا چاہتے ہیں تو تسلی سے نماز پڑھ کے سکون سے. کچھ بزرگ ہیں بوڑھے ہیں تو آرام آرام سے چلتے ہیں. تو آپ حضرات کوشش کریں کہ ان خیر کی مجلس کی طرف باپ کے آیا کریں. یہ بخشش کی مجلس ہیں, یہ گناہوں کی معافی کی مجلس ہیں. ان مجالس کو ملائکہ ڈھونڈتے ہیں. نبی کریم کا فرمان ہے کہ فرشتوں کی ایک جماعت وہ پوری دنیا میں زمین پر چکر لگاتی ہے. یلتمسون مجالس الذکر, وہ ذکر کی مجلسوں کو ڈھونڈتی ہیں. حتیٰ کہ ایک فرشتہ جب دیکھ لیتا ہے کسی اللہ کے گھر میں اور کسی مرکز میں کسی جگہ پہ کہ کچھ لوگ بیٹھے ہیں جو اللہ کی بات سن رہے ہیں, اللہ کی تعریف سن رہے ہیں, اس کا دین سیکھ رہے ہیں, اس کی شریعت سیکھ رہے ہیں, اس کا قانون سیکھ رہے ہیں, اس کی کتاب سیکھ رہے ہیں, تو وہ باقی ملائکہ کو کہتا ہے کہ آ جاؤ ادھر رہے ہیں, ہمیں اپنا شکار مل گیا. جس کام کے لیے آئے تھے وہ کام ہمیں مل گیا. یہ ذمہ داری اللہ نے ہمارے اوپر لگائی تھی وہ ڈیوٹی مل گئی ہمیں. اللہ تعالیٰ کو بتاتے ہیں کہ اللہ تیرے کچھ بندے سبحان اللہ کہہ رہے تھے, الحمد للہ کہہ رہے تھے, اللہ اکبر کہہ رہے تھے, تیرا ذکر کر رہے تھے, تیرے جنت کا سوال کر رہے تھے. تو آپ کتنی مرتبہ سنتے رہتے ہیں یا اللہ ہمیں جنت عطا کر دے, یا اللہ میں دوزخ کی آگ سے بچا. کبھی آپ سبحان اللہ بھی کہہ لیتے ہیں جب کوئی اچھی بات آپ کو لگتی ہے, اللہ کی کوئی طرف سے فضیلت سنتے ہیں کسی دینی عمل کی, تو اس کے اوپر آپ سبحان اللہ بھی کہتے ہیں, اللہ اکبر بھی کرتے. تو جو ملائکہ اللہ تعالیٰ ان سے پوچھتے ہیں میرے بندے کیا کر رہے تھے, اللہ تیری تسبیح کر رہے تھے, اللہ تیری پاکیزگی کا ذکر کر رہے تھے, اللہ تیری کبریائی بیان کر رہے تھے, اللہ تیری حمد کر رہے تھے, تیرا شکریہ ادا کر رہے تھے. اللہ پوچھتے ہیں اور کیا کر رہے تھے, حالانکہ اللہ کے علم میں اللہ سے کوئی بات چھپی ہوئی نہیں. یا اللہ تیری جنت کا سوال کر رہے تھے اور تیری دوزخ سے پناہ مانگ رہے تھے. اللہ کہتے ہیں جنت کو دیکھا ہی انہوں نے, کہتے ہیں نہیں دیکھا تو نہیں, اگر دیکھ لیتے تو اور زیادہ سوال کرتے. کیا جہنم کو دیکھا انہوں نے, کہتے نہیں اللہ دیکھا تو نہیں, فرمایا دیکھ لیتے تو اور زیادہ پناہ مانگتے. آگے سے اللہ ملا کہہ جواب دیتے ہیں, اَلَا اُشْهِدُكُمْ أَنِّي قَدْ غَفَرْتُ لَهُمْ, میں تم کو گواہ بنا کے کہتا ہوں کہ میں نے ان سب کو معاف کر دیا ہے. ان مجالس کو معمولی نہیں سمجھا کریں. دھکا سٹارٹ نہ ہوئے آپ کہ ہمیں کوئی کہے میسج آئے گا تو ہم جائیں گے. نہیں, اس کو اپنی بخشش کا سبب ڈھونڈنے کے لیے کہ میرے گناہوں کی معافی کا ایک ذریعہ اگر مجھے تلاوت کرنے کا موقع نہیں ملا اور مجھے اور زیادہ رات کو تہجد کے لیے کھڑے ہونے کا موقع نہیں ملا, تو چلو میں اس مجلس میں چلا جاؤں جس میں اللہ کی حمد ہوتی ہے. کتنی مرتبہ شیخ صاحب نے کہا ہوگا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, حبیب کبریا کا, احمد مصطفیٰ کا, محمد مصطفیٰ کا, میرے آپ کے پیارے نبی کا نام شیخ نے اپنی کتنی مرتبہ لیا ہوگا اور آپ نے پڑھا ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم. اور کچھ نہ بھی لے جائے تو کم از کم اگر اس مجلس میں 20 مرتبہ یا 50 مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ذکر ہوتا ہے اور آپ ہر مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیتے ہیں, تو ایک مرتبہ درود پڑھنے پہ اللہ تعالیٰ 10 نیکیے لکھ دیتے ہیں, 10 گناہ معاف کر دیتے ہیں, 10 درجے بلند کر دیتے ہیں اور 10 رحمتیں نازل کر دیتے ہیں. یہ سستا سامان ہے بھائی, یہ معمولی چیز ہے بھائی.
चलो ये तो है, शायद आप अपने रूम में बैठते किसी से गपशप लगा रहे होते हैं, और मजलिस में होते हैं, किसी और महफिल में होते हैं, होटल के ऊपर खाना खा रहे होते हैं, चाय पी रहे होते हैं, दोस्तों के साथ मजलिस जमी होती है, टीवी के ऊपर खबरें देख रहे होते हैं, तो आपको कम अज कम आप इस नेकी से तो मालूम हो जाते कि हमें आपको दुरूद पढ़ने का मौका ही ना मिले। कोई गारंटी से कह सकते हैं कि मजलिस में अल्लाह के नबी का नाम आता और 10 वक्त आएगा और उसके ऊपर दुरूद पढ़ूंगा? नामुमकिन, माहौल ऐसा नहीं होता। वहां तो उल्टा आदमी गुनाह उठाता है, किसी की हिम्मत करता है, किसी की चुगली करता है, किसी से ज्यादती करता है, किसी पर जुल्म करता है, किसी को गाली देता है, किसी का हक खाता है, किसी के साथ अल्लाह कबीरा मामला, जब अल्लाह की नाराजगी काम करता है तो बजाय सवाब लेने के गुनाह उठाकर उस मजलिस से चला जाता है। और ये मजालिस है जिससे बंदा खैर समेटेगा, रहमतें लेके जाता है, रहमतें बढ़ती है, अल्लाह की रहमत उतरती है। जब कुरान पढ़ा जाए तो उसको गौर से सुना करो ताकि तुम पर रहम किया जाए। रहमत के उसूल की यह मजालिस और ये महफिलें हैं, ये इल्म की मजलिस हैं, ये रहमान का दीन सीखने की मजलिस हैं, ये आसमान से उतरी किताब को समझने की मजलिस हैं, ये उस पैगाम को समझने की मजलिस हैं जिसको लेके हज़रत जिब्रील को 23 साल लग गए नबी करीम के कलबे उतर पर उतार दी थी उस कलाम के साथ। तो भाई अल्लाह ताला के उस बंदे की कुल कदर कीमत नहीं होगी जो कुरान की एक आयत सीखने के लिए बैठा है जी, कोई प्रोटोकॉल नहीं होगा। यकीनन अल्लाह की हम बड़ी कीमत उस बंदे की, बड़ा मकाम है जो उसकी किसी एक आयत को भी सीखने के लिए बैठा है। नबी करीम फरमाते हैं कि तुम में से कोई शख्स इस बात को पसंद करता है कि उसके वादी अकीक में चलने वाली एक ऊंटनी का अल्लाह मालिक बना दे, एक रुपये को अलग रस्ते में खर्च करने का सवाब अता कर दे। यहां तो ऊंट भी कितने का, लाख रियाल का तो ऊंट होगा। लाखों के एतबार से ऊंट बेचते हैं। आप मैं कुछ पसंद करता है कि उसे एक ऊंट खर्च करने का या ऊंट का अल्लाह उसे माले बना दे। हाँ अल्लाह के नबी हमें शहर बनना चाहता है। घर से निकले और मस्जिद में आए, कुरान की एक आयत सीखे, अल्लाह उसको एक मोटी ताजी ऊंटनी अल्लाह के रास्ते में खर्च करने का सवाब अता करे। दो आयतें सीखेगा तो दो ऊंटनी है, तीन आयतें सीखेगा तो तीन ऊंटनी है, चार आयतें सीखेगा तो चार ऊंटनी है, और पांच आयतें सीखेगा तो पांच ऊंटनी है, और 10 आयतें सीखेगा तो 10 ऊंटनियों का सवाब अल्लाह अता करे। अल्लाह के खजाने इतने बड़े वसी, इतने वसी है। आप हजरात, मेरी गुजारिश है कि हमारे इधर इतवार को एक क्लास होती है, मंगल और बुध को दो दिन क्लास होती है, उसमें हम लोगों से नमाज सुन रहे हैं। नमाज में बड़ी गलती है लोगों की भाई, हमारे अजीज जो नमाज सुना रहे हैं उनसे आप पूछे बैठ के भी नमाज सुनाना कितना जरूरी है। मैं ये नहीं कर सकता कि आप जान बूझ के गलती करते हैं, क्योंकि हमें जब पढ़ाया गया था तवज्जो नहीं थी, तो पढ़ाने वाले अनपढ़ लोग थे, या पढ़ाने वाले जिससे उन्होंने पढ़ी हुई थी वैसे याद करवा दी। तो आप हजरात एक मरतबा किसी अहले इल्म को और जानने वाले को अपनी नमाज से मुझ सुना ले, ये फर्ज नमाज है। आप बड़े खुशूखुजू से पढ़ते हैं लेकिन कहीं किसी गलती की वजह से आप मारे भी नहीं, कहीं मालूम भी ना हो जाए, अपनी नमाज को कन्फर्म कर लें कि मेरी नमाज सुन्नत के मुताबिक। तो हमने यहाँ शुरू किया सिलसिला मंगल और बुध को और इतवार को नमाज सुनने के हवाले से। आप हजरात उसमें सुनाया करें, नमाज सुनाया करें, और नमाज के बाद खसकार याद करें, वरना शैतान पूरी तरह टिली चोटी का जोर लगा रहा है लोगों को करने के लिए और लोगों को भटकाने के। तो यही गुजारिश थी कि आप हजरात जरा टाइम पे आइए, 8:30 का टाइम हमने कर दिया है, तो फिर भी आप लेट आए तो ये मुनासिब नहीं। कल जुमे का दर्श पेशी मजलिस में होगी, सिहार में होगा, शेख साहब का बयान इंशाल्लाह कल वहाँ सूख में, वहाँ मस्जिद मुखवार में भी होगा इंशाल्लाह। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला आपका आना कबूल व मंजूर फरमाए, शेख साहब का तशरीफ बयान कबूल व मंजूर फरमाए, अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमाए, अल्लाह हमारी परेशानियों को दूर फरमाए, अल्लाह हमारे लिए आसानियाँ पैदा कर दे, अल्लाह हमें अपने दीन की मोहब्बत अता कर दे, अल्लाह ताला हमें अपने रसूल मोहम्मद सल्लम की मोहब्बत अता कर दे, अल्लाह हमें अपने हबीब का पैरोकार बना दे, अल्लाह ताला हमें अपनी किताब का दीवाना बना दे, अल्लाह ताला हमें इस किताब के साथ जुड़ने की तौफीक नसीब फरमा दे, अल्लाह ताला हमें नमाजी बना दे मेरे अजीजों, नमाज के लिए कोशिश किया करें, और अल्लाह ताला हमारे बच्चों को नेक और साले बना दे। इस वक्त सैलाब और तूफान है शैतान की तरफ से जो बच्चों को गुमराह करने का, बच्चों को भटकाने का, दीन से दूर करने का, दीन से बिगाड़ा करने का, उस सैलाब का मुकाबला हम नहीं कर सकते, मालिक की तौफीक के बगैर हमारे बस की बात नहीं। हर वक्त अल्लाह से दुआ किया करें कि अल्लाह हमारे बच्चों को नेक और साले बनाए।
अल्लाह हमारे वालदैन की मगफरत फरमा दे, जिनके वालदैन फौत हो चुके, अल्लाह की कब्रों को मुनव्वर फरमा, अल्लाह उनकी आखिरत को बेहतर कर दे, अल्लाह उनके दर्जात को बुलंद कर दे, जिनके वालदैन जिंदा अल्लाह ताला उनका साया देर तक उनके सर पे कायम रखे, अल्लाह ताला उनके वालदैन अपने वालदैन की हमें खिदमत की तौफीक नसीब फरमाए, सहारत समझे जिनके माँ बाप जिंदा है, अगर उनको आपके कमाए हुए माल से अम्मी का सूट आ रहा है, वालिद के कपड़े आ रहे हैं, अब्बू का जूता आ रहा है, माँ का जूता आ रहा है, माँ खुश हो रही है, माँ खा पी रही है आपके लगाए पैसे से, तो इसको सहारत समझा करें, खुशबख्ती समझा करें, माँ को अपने पास रखा करें। यहाँ सऊदी अरब में दो भाई थे, हाइल का ये वाकया है गलबन, तो दोनों भाइयों ने मुकदमा दायर कर दिया अदालत में काजी के पास। बड़ा भाई कहता था माँ को मैं रखूंगा और छोटा भाई कहता था मैं रखूंगा। बूढ़ी माँ को रखने के लिए मुकदमा दायर कर दिया अदालत में काजी के पास कि वो कहता था मैंने माँ रखनी और दूसरा कहता था मैं माँ। आज हमारा बहुत तो कहता है कि अम्मा तो दूसरे बेटे के पास चली, हम चुराते हैं, हम बच्चों को लेके बीवी को लेके साइड पे हो जाते हैं और माँ से अलग हो जाते हैं। लेकिन एक एक वो लोग भी हैं अल्लाह से डरने वाले जो माँ के वजूद को बरकत समझते हैं, बाप के वजूद को बरकत समझते हैं, खैर बरकत समझते हैं। और यूं काजी ने कुछ वजूहत की बिना पे देखा कि बड़े भाई के छोटे भाई के माली हालात जिसके बेहतर थे, माँ उसकी तरफ रवाना कर दी। माँ से पूछा तू किधर जाना चाहती है, माँ कहती मेरी लिए दोनों मेरी आंखें हैं, मैं दोनों को दोनों से देखती हूँ, मेरे लिए तो दोनों मेरी आंखें हैं, मैं किसी एक की फैसला नहीं कर सकती। तो मेरे अजीजों इस किस्म का माहौल जिससे बंदे को राहत मिलती है, माल और दौलत से राहत नहीं, कोई गारंटी नहीं माल और दौलत जमा होने से कि मुझे और आपको सुकून मिले। तो अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें खैर के इसी रास्ते में जमा करे। तो दो ऐलान है, एक तो इंशाल्लाह अगली जुमेरात को हमारी उम्रे की बस है, तो साथी अगर आप किसी उम्रे पर जाना चाहता है तो फरी बस है, उसमें कोई नाम लिखवाना चाहे तो वो मुझे आज ही लिखवा दे, या फिर अगर कल तक उसे फुर्सत मिले छुट्टी उसने लेनी है तो कल तक परसों तक इंशाल्लाह अब देख लें उसमें से छुट्टी लेके मुझे बता दें। आप हजरात जो दरसों में आते हैं और जुमेरात को मेरा भी जाती तौर पर इरादा है बस के साथ जाने का, तो साथी अगर जाना चाहें तो मुझे अपना नाम लिखवा दीजिए उम्रे की फरी बस से मकतब की तरफ से तकरीबन। और जो साथी हज के लिए नाम लिखवा चुके हैं उनको याद रखना चाहिए कि अपनी हाजिरी को यकीनी बनाएं, और हज में जो इंतखाब करते हैं हाजिरी के एतबार से करते हैं, जो सात दिन हफ्ते में आता है, पांच दिन क्लास पढ़ता है, दो जुमेरात जुमे के दरस भी आता है, वो सबसे अव्वल नंबर पे होता है, उसको पहली तरजीह अव्वलिन तरजीह उसे होती है, फिर छह दिन, फिर पांच दिन, फिर एक दिन, फिर चार दिन, फिर तीन दिन, और फिर दो दिन, और फिर एक दिन वाला, और एक दिन वाला भी देखेंगे कि अभी जो शुरू करेगा तो वो जमाती उसानी से शुरू कर रहा है और जमाती उसानी से पांच महीने बाकी बनते हैं, और एक तरफ साल वाला बंदा रहता है तो फिर तरजीह किसको होगी, साल वाले को। साल वाले में भी जो पांच दिन ज्यादा ज्यादा दिन आता है दीन सीखने के लिए, भाई हम अपने को बिगाड़ लेते कोई ना, आपको हमारा काम करते हैं, आपने अल्लाह का दीन सीखना है और अपने लिए सीखना है, अपनी कबर को संवारना है। इसलिए कुछ शख्स ये हमारे ऊपर एहसान ना करे जी मैं आपके पास आता रहूं, भी आप मेरे पास आते रहे तो अल्लाह का दीन सीखने के लिए आते हैं, तो मेरा जाती काम आप करके जाते हैं तो फिर तो आप मेरे ऊपर एहसान करें, उसकी आप साल के बाद उजरत वसूल कर रहे ना, जो भेजन कोई बंदा था ना उसने उससे वादा कर दिया कि तो अगर नमाजें पढ़ेगा तो मैं तुझे भैंस दूंगा या क्या, उसने वादा कर लिया 40 नमाजें तो पढ़ेगा, उसने नमाजें तो पढ़ ली 40 दिन के बाद उसने कहा भैंस दे, उसने कहा मैंने तुझे आदत डालने के लिए नमाजों को कहा था भैंस तो मैंने तुझे आदत, कहता मैं भी बेवजू पढ़ता रहा अगर तुझे भैंस तो इसलिए ये ना करना है भाई। कुछ लोग जो हमारे पास आते हैं वैसे हज करने के लिए बड़े रौक शौक से आते हैं और जब हज कर लेते हैं तो फिर सलाम अलैकुम हम हाजी साहब बन गए हैं, हमने सीख लिया दीन भी और कुरान भी और सारा कुछ हमने सीख लिया है, मैं तेरी महफिल को सलाम अपने तो ये भी अल्लाह का डर रखे जरा, मैं अल्लाह से धोखा कर रहा हूँ कि इस किताब को सुनने आता हूँ और सीखने आता हूँ, इसलिए हज करूँ और जब हज कर लो तो फिर जी छुट्टी है या मौत तक मेरी जिम्मेदारी है, मौत तक हम अल्लाह की तरफ से पाबंद हैं। तो ये बातें भी याद रखें, और नाम भी नहीं लेता मुझे तो याद है, चेहरे याद है, अब उनसे बात भी करते हैं तो वो मिलना भी नहीं चाहते साथी, ये सूरत हाल हो चुकी है। और हम तो सिर्फ कहेंगे भाई दरसों में आया करें, तालीम सीखा करें, कुरान सीखा करें,
तो ये अम्मी है इस वक्त हमारा, तो दर बात है कि जिसकी नियत इस किस्म की होगी उसका हज भी जी इसी तरह का ही होगा ना। फिर अगर वो इस तरह की नियत रख के बैठा है तो फिर उसका हज भी इसी किस्म का ही होगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें खैर की और नेकी की तौफीक नसीब फरमाए। हमारे वो साथी जो जुमे के दौरे में शरीक हैं उनके लिए कल इम्तिहान है जिन्होंने इम्तिहान नहीं दिया, और जो साथी इम्तिहान नहीं दे रहा तो मकतब ने कहा है कि उनको दौरे से माजरत कर लें, इसलिए कल शायद इम्तिहान छः सौ में फैसला किया है जो दौरे में शरीक है। और जो साथी को नए जो साथी मगरब के बाद शामिल होते हैं अगर तो असर के बाद पूरा दौरा अटेंड कर सकते हैं तो तशरीफ लाएँ, और उसमें वो पहले के इम्तिहान भी देंगे जो पढ़ चुके हैं, जैसा भी इम्तिहान वो शरीक हो सकते हैं। तो सेंटर में कहा है वो हमारी स्पेशल क्लास है जिसमें हम लोगों को भरना नहीं चाहते, तादाद नहीं देखना चाहते, हम उसका रिजल्ट देखना चाहते हैं, सिर्फ पांच बंदे भी हों लेकिन वो बंदे कुछ ले के निकले उसमें, चूंकि हम टाइम भी लेते हैं, हमारा टाइम भी लगता है, मकतब भी मेहनत करता है, तो उसके लिए आप हजरात साथी अगर शरीक हो रहे हैं मगरब के बाद आते हैं तो उनसे गुजारिश है कि वो असर के बाद आए, और उससे पहले जो पढ़ चुके हैं उसका एक मरतबा टेस्ट देंगे कि उनको शौक है पढ़ने का कि नहीं। सिर्फ सिरों को गिनना मकसद नहीं है बल्कि कुछ दे के भेजना और कुछ हासिल करना मकसद है। तो वो क्लास हमारी जुमे के दिन जो होती है असर से लेकर मगरब इशा तक स्पेशल क्लास है, उसके लिए चार बंदे उसके लिए पढ़ाने के ऊपर लगे हुए हैं और मसरूफ है उसके लिए। तो आप हजरात जो साथी मगरब वक्त उसमें शरीक होते हैं तो शायद उनको आ सकते हैं तो असर के बाद आए पाबंदी के साथ आए, और अगर कोई नहीं उसमें आ सकता तो फिर ईशा के बाद दर्स में शरीक हो जाए। यहाँ दर्स होता है तो उस क्लास को मुतासर न करें। अल्लाह से दुआ है कि सर हमें अमल करने की तौफीक नसीब। और जो साथी हज के लिए जाना चाहते हैं तो उनका नाम हमारे पास इकाम में आ चुके हैं, उसके आगे डेस में जान कर दूंगा। पांचवें महीने से हमें पता है जो पहले महीनों से दो तीन महीने पहले से लोग आ रहे हैं मुहर्रम से जिनके नाम है हम उनकी हाजिरी भी कन्फर्म करेंगे, और जो अभी से आ रहे हैं उनकी डेली हाजिरी है हजरत साहब ये जो उनकी जगह में जो भी बंदा होगा वो हाजिरी लगाया करेंगे, अपनी हाजिरी कन्फर्म करके जाएंगे। ये ना होगा जब जिक्रात का महीना आता है कि मैं तो पाँच साल से आ रहा हूँ, मैं तो दो साल से आ रहा हूँ और मुझे तो उसका कोई रिकॉर्ड हमारे पास नहीं है तो हम उसका कोई इतबार। ये आप अल्लाह के लिए क्लियर है बात, अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हम सबको भी करें। दर्स साढ़े आठ बजे होगा और आप हजरात लेट ना हो मेहरबानी करें, साढ़े आठ पे आ जाए और साढ़े आठ पहुंच जाए।